गंजाम जिला खलिकोट ब्लॉक अंतर्गत नायकाणीपल्ली ग्राम में मोबाइल बैटेरी फाटिबा फल दुई नाबालक आहत होता जमापड़ी। सूचना अनुसार नायकाणीपल्ली ग्रामर बसंत स्वाई बड़ पुओ राजेश स्वाई और सान पुओ आकाश स्वाई दुई भाई मोबाइल रे घरे बसी ऑनलाइन रे पबजी खेल खेलुवा बेले हठात मोबाइल बैटेरी फाटी जाइथिला। फल उभयों हाथ गोड़ और शरीर विभिन्न अंश में गभीर क्षति सृष्टि होइथिला। आहत दुई को प्रथमे खलिकोट गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र और पर ब्रह्मपुर एमकेसीजी मेडिकल को स्थानांतर करा जायछि। मोबाइल सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पई।